भयंकर ओले और बारिश। पेड़ के नीचे नहीं है तो ये रोड बीच में लगा ना गिर रहे पेड़। यहाँ लगा दे जब उसे तो कितना हो रहा है। सच्चे दरबार की जय। छत्र की जय। के बन जाते भाई साहब बता रहा हूँ बहुत बड़े बड़े ओले पड़ रहे हैं। देख इधर देख इधर। बहुत मोटे मोटे पकौड़ा पकौड़ा जैसे। भाई साहब देख सामने सामने तो कितने 250 ग्राम को ये कहिए। 1 मिनट की है।